Hello, namaste. How are you all today? Today I am going to show you all something very special. Something that I always keep with me. Something that is very near to my heart. And that is my sketchbook. आज मैं आपको अपनी ड्राइंग बुक दिखा रही हूँ, जैसे आप देख रहे हैं, जो मैं हमेशा अपने पास रखती हूँ। एक आर्टिस्ट के लिए एक बहुत ही हेल्दी हैबिट है कि वो नया नया डिज़ाइन सीखता रहे, ताकि वो अपनी आर्ट में वैरायटी ला सके। जैसे मैंने अक्सर कहा है कि हर एक चीज़ को ड्रॉ करने के बहुत से तरीके होते हैं, लेकिन हमारे लिए कौन सा तरीका आसान है वो सीखना बहुत ज़रूरी है। जब हम पेंसिल से ड्राइंग करते हैं तो वो चीज़ हमें जल्दी से समझ में आती है, और स्केच बुक में ड्रॉ करते रहने से हमारे सारे एलिमेंट्स की जो डेटाबेस बनती रहती है, जो हमें आगे रिफ़र करने में भी मदद करती है। इसीलिए आज मैंने सोचा कि मैं पेंसिल से ही ड्राइंग करूँगी, और जब मैं इन इंस्ट्रूमेंट का इस्तेमाल ब्राइडल मेहंदी में सिखाऊँगी तब मैं वो मेहंदी से ड्रॉ करूँगी। यस, बीइंग आर्टिस्ट इट्स वेरी हेल्दी हैबिट टू कीप वन ड्राइंग बुक विथ यू। रिमेंबर, ऑल द एलिमेंट्स ऑब्जेक्ट्स कैन बी ड्रॉन वेरियस वेज, बट यू हैव टू फाइंड योर कम्फर्ट वे ऑफ अटेम्प्टिंग इट, and that you can do with this habit. Today I am sharing with you all how do I draw Indian musical instruments, those we can use in bridal mehndi. And this tutorial was requested by Bhargavi, and I think someone else also requested this this tutorial long ago, but I'm really sorry, I cannot recall who was that person. But anyways, let's start. Actually, I wanted to use mehndi as drawing medium, but then I decided against it and opted for pencil instead, because I wanted to introduce all of you with this wonderful, helpful habit. And that's why today's entire tutorial is with pencil drawing. But when I will do placement video with all these elements, that time for sure the drawing medium would be mehndi, and that is promise. So our first instrument is nagada. It's one type of dhol, but it is played by stick, unlike those traditional dholak, tabla. Whenever we draw these types of object, it's very important to understand from where we are going to see this object. Like the one I'm drawing right now, I'm imagining it has been kept straight on base in front of me. So if it is in front of me, how will it look like? And if I am looking at it from top view, how will it look like? So that is very important aspect of any three-dimensional object. So whenever we are drawing any three-dimensional object, its placing and from where we are looking at it makes major difference. For example, the next nagada I drew is little bit tilted, and again I am looking at it from front. हमारा पहला जो instrument है वो है nagada. एक बात ध्यान में रखें कि जब भी आप कोई three dimensional चीज़ की drawing कर रहे हो, तो वो चीज़ आप कहाँ से देख रहे हो और कैसे वो रखी हुई है आपके सामने, उस बात पर हमेशा ध्यान रखें. जैसे यहाँ मैंने जो पहला नगाड़ा ड्रॉ किया है वो ये दिखाता है कि वो हमारे सामने पड़ा है और सीधा रखा हुआ है, जबकि दूसरा वाला नगाड़ा जब आप देखेंगे तो पता चलेगा कि वो सामने ही तो रखा है लेकिन थोड़ा टेढ़ा है. अगर यही नगाड़ा अगर आप ऊपर की ओर से देखेंगे तो उसके डायमेंशन चेंज हो जाएंगे. तो इस बात को हमेशा ध्यान रखें. एंड इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, जो ड्राइंग करने की ये जो टेक्निक है ना, उसे पर्सपेक्टिव ड्राइंग कहते हैं. अवर नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट इज ट्रेडिशनल ढोलकी. दिस इज़ वेरी पॉपुलर इंस्ट्रूमेंट ड्यूरिंग वेडिंग एंड अदर फेस्टिवल. मैनी टाइम्स लेडीज प्ले दिस एंड अदर डांस ऑन द बीट, एंड इट नीड्स लॉट्स ऑफ प्रैक्टिस टू लर्न हाउ टू प्ले ढोलकी. As I said earlier that it's very important to understand how has the object been placed and from which angle you are looking at it.
Like for this dolki, I was imagining that it was just in front of me. While the next one, I imagined that I was looking at it diagonally. And with that imagination, the dimension of same object was changed for both drawing. अब इस ढोलकी को देखिए, जो पहले वाली ढोलकी है वो मैंने ऐसे ड्रॉ की है जैसे वो सामने सीधी पड़ी है, जबकि दूसरी वाली को मैंने एक जैसे मैं एक छोर से देख रही हूँ, डायगोनली देख रही हूँ, और कोई उसे ऐसे बजा रहा है और मैं उसके बाजू में बैठी हुई हूँ। इन सब इंस्ट्रूमेंट को आप जैसे चाहे वैसे डेकोरेट कर सकते हैं। मैंने यहाँ आपको उनकी ट्रेडिशनल स्टाइल ही दिखाई है, क्योंकि ये ट्यूटोरियल इन इंस्ट्रूमेंट को कैसे ड्रॉ करना है उस पर है। एक बार वो बात समझ में आ जाए, फिर आप जैसे चाहे वैसे इसे डेकोरेट और प्लेस कर सकते हैं। द डेकोरेशन ऑफ ऑल दिस इंस्ट्रूमेंट इज सब्जेक्टिव एंड डिपेंड्स ऑन योर लाइकिंग। हियर यू कैन टेक लिबर्टी ऑफ योर क्रिएटिविटी एंड फील देम द वे यू वॉन्ट इट। सो आई एम एक्सप्लेनिंग दैट पार्ट, but here I have given traditional way of decorating them for basic idea. The decoration and shadings give big impact on your drawing, and with pencil you can experiment with it. अगला वाला जो instrument है वो है shehnai, जो बड़ी ही simple है, लेकिन Indian bridal design में अगर आप musical instrument draw कर रहे हो तो ये बड़ी ही important है, क्योंकि शहनाई वादन वेडिंग म्यूजिक का बड़ा ही असेंशियल पार्ट है। द नेक्स्ट इंस्ट्रूमेंट इज शहनाई। दिस इंस्ट्रूमेंट इज अ सिनोनिम ऑफ वेडिंग बेल्स। लाइक इन इंडियन लैंग्वेज, वेन एवर वी वॉन्ट्स टू आस्क और टेल समवन अबाउट देयर वेडिंग, वी यूजुअली आस्क देम शहनाई कब बजवा रहे हो। सो इट मीन्स दैट वेन आर यू गोइंग टू मेक अस लिसन शहनाई। Like in English, we ask when are we going to hear wedding bells? So from that, you can understand how important it is. Now, this is very simple and traditional shehnai, while the next one is little big shehnai, and I hope we call it shehnai only, because that's the only word I remember. That is actually been played in Bharat. So this big shehnai is actually been played in Bharat. Now this particular shehnai you can draw in many different ways, but here I am sharing only one style. But I am very sure once you understand the basic of it, you can create various style of this same instrument. और last की जो shehnai बनाई है वो actually Bharat में होती है, जब वो Bharat पूरी निकलती है और उसके साथ musical band निकलता है, तो इसमें ये बड़ी वाली शहनाई को मैंने बजाते हुए देखा हुआ है, और वो बड़ी वाली बहुत बड़ी होती है और उसकी अलग अलग स्टाइल भी होती है, लेकिन यहाँ मैंने सिर्फ ये बेसिक स्टाइल ही दिखाई है। लेकिन आप इसकी साइज, शेप और डेकोरेशन के साथ बहुत सारे एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं। मैं आगे जाके कॉम्प्लिकेटेड और डिफ़िकल्ट जो भी एलिमेंट्स हैं वो लाइन ड्राइंग के जरिए आपको सिखाना पसंद करूँगी, क्योंकि उससे आप उस कॉम्प्लिकेटेड डिज़ाइन की बारियों को ज़्यादा अच्छी तरह से जान पाएंगे। आप सब इस बारे में क्या सुझाव देते हैं वो प्लीज़ मुझे बताइए, और अगर एक आर्टिस्ट की तरह आप उभरना चाहते हैं तो मेरा सुझाव है कि आप पेंसिल और पेपर पर प्रैक्टिस हमेशा करते रहिए। आई होप यू ऑल माइट हैव लाइक माई दिस न्यू अप्रोच ऑफ टीचिंग ट्रिकी ड्राइंग्स। इफ यू हैव एनी फीडबैक मीन्स दैट कुड बी हेल्पफुल टू मी एंड अदर लर्नर्स, नॉट एनी रैंडम फीडबैक लाइक अबाउट माई टॉकिंग एंड माई वॉइस और वॉट एवर। आई नो इट्स अ टॉर्चरस। ओके, सो इफ यू हैव एनी फीडबैक रिगार्डिंग दिस, प्लीज लेट मी नो। विद दिस आई एम टेकिंग योर लीव नाउ, एंड होप फ्रॉम माई दिस हैबिट यू ऑल विल लर्न समथिंग डैट वुड बी हेल्पफुल टू यू इन लॉन्ग रन, and that would be helpful for you to progress as artist. So bye for now till I come back again with something more interesting, and if you have any request, please let me know.
And thanks to Bhargavi, due to her request, all of you got chance to see how do I draw musical instruments and how do I practice my drawing. So thanks to all of you. Bye bye for now till we meet again. Bye bye. See you till next time. Thank you. लेकिन डिज़ाइन देखकर आप लोग अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मैंने कर्व शेप के अंदर हमारी आज की जो चेक्स की डिज़ाइन है वो बनाई है और कर्व बॉर्डर पर राउंड शेप पेटल्स बनाई है और लीफ की डिज़ाइन को भी मैंने यहाँ सर्कल